क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी पसंदीदा स्टिक आइसक्रीम आखिर बनती कैसे है? आइए जानते हैं इसकी पूरी निर्माण प्रक्रिया। सबसे पहले ताजा दूध, क्रीम, चीनी और अन्य आवश्यक सामग्री को मिलाकर एक चिकना तैयार मिश्रण को आइसक्रीम के सांचों में भरा जाता है। फिर सांचों को बेहद ठंडे ब्राइन नमक मिले शीतलक घोल में रखा जाता है। जब आइसक्रीम हल्की जमने लगती है तब उसके बीच में लकड़ी की स्टिक लगा दी जाती है। आइसक्रीम पूरी तरह जम जाने के बाद सांचों को कुछ सेकंड के लिए गुनगुने पानी में डुबोया जाता है, जिससे आइसक्रीम आसानी से बाहर निकल आती है। इसके बाद आइसक्रीम को ऑटोमेटिक पैकेजिंग मशीन में भेजा जाता है, जहां उसे सावधानी पूर्वक रैपर में पैक और सील किया जाता है। और इसी तरह तैयार हो जाती है आपकी पसंदीदा स्टिक आइसक्रीम, जो फिर बाजार से होकर हमारे घरों तक पहुंचती है।